वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय बिस्मिल्लाह यूट्यूब चैनल। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही बेहतरीन कावे की रेसिपी। गले खराब, ज़ुकाम और नज़ले के लिए बेहतरीन कावा लेकर आए हैं आज हम। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर पतीली में 2.5 कप पानी डालना है। तो यहाँ पर देखें जो हमने कावे के लिए चीज़ें ली हैं। यहाँ पर एक हमारे पास दालचीनी के टुकड़े, 4 अदद हमारे पास है छोटी इलायचियाँ, 4 अदद हमारे पास लौंग, और ये 1 चम्मच छोटी हमारे पास सब्ज पत्ती यानी कि ग्रीन टी। और यहाँ पे मर चाय की पत्ती होती है, ये ले लिया हमने आधी चम्मच। और यहाँ पर लिया हमने अदरक का टुकड़ा। अब सबसे पहले अदरक डाल देंगे पानी में। उसके बाद दालचीनी, इलायचियाँ डालेंगे। उसके बाद हम लौंग डाल देंगे, पत्ती डालेंगे इसमें। और अब बारी आती है सब्ज पत्ती डालने की। यहाँ पे हमारे पास 2.5 कप पानी है, हमने इसको इतना पकाना है ये 2 कप रह जाए पानी। कावा गले की सूजन को ख़त्म करेगा। इस कावे को पीने से आपका जितना भी पुराने से पुराना रेशा होगा वो ख़त्म हो जाएगा। ये नज़ला, ज़ुकाम और खांसी के लिए बहुत अच्छा कावा है। इस कावे को पीते ही आप दवाइयों का पीछा छोड़ देंगे, इतना बेहतरीन कावा है। यहाँ पर देखिए हमारा कावा अच्छे से रेडी हो चुका है और ये 2 कप तैयार हुआ है कावा। तो गाइस ये है हमारे बेहतरीन कावे की फाइनल लुक, आप देख सकते हैं। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दिया करें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।